किड स्टोरी जोन में नई कहानी है परोपकारी चिड़िया। चलो शुरू करें। बहुत समय पहले की बात है। एक घना जंगल था जहां ढेर सारे जानवर रहते थे। उसी जंगल के एक ऊंचे पेड़ पर रहती थी एक छोटी सी चिड़िया जिसका नाम था चिकी। चिकी बहुत साधारण सी चिड़िया थी, न बहुत रंगीन, न ही कोई खास शक्ति वाली। लेकिन उसमें एक खास बात थी, वो बहुत परोपकारी और दयालु थी। वो रोज सुबह उठकर जंगल के दूसरे जानवरों की मदद करती, कभी बीमार खरगोश के लिए दाने लाती, तो कभी किसी घायल तितली के पंखों को अपने पंखों से ढांकती। एक दिन जंगल में भयंकर आग लग गई। सभी जानवर डर के मारे इधर-उधर भागने लगे। बड़े जानवर तो भाग निकले, लेकिन छोटे जानवर, चूहे, गिलहरियां और घोंसलों में बंद बच्चे सब फंस गए। चिकी ने यह देखा और तुरंत पास के तालाब की ओर उड़ गई। उसने अपनी छोटी सी चोंच में थोड़ा सा पानी भरा और जलते जंगल पर उड़ाकर फेंका। फिर दोबारा, बार-बार। एक तो चोंच इतनी छोटी, ऊपर से आग इतनी भयानक। जानवरों ने कहा, तू पागल हो गई है क्या? तेरे पानी की 2 बूंदों से आग थोड़ी बुझेगी। चिकी ने मुस्कुराकर जवाब दिया, शायद मेरी 2 बूंदों से आग न बुझे, लेकिन जब जंगल के बच्चे मेरी तरफ देखेंगे तो उन्हें ये जरूर लगेगा कि कोई है जो उनके लिए कुछ कर रहा है। मैं अपने हिस्से की कोशिश कर रही हूँ। यह सुनकर कई जानवर शर्मिंदा हो गए। फिर हाथी ने अपनी सूंड से पानी भरना शुरू किया, बंदरों ने पेड़ों की शाखाएं तोड़ी जिससे आग फैले नहीं, और हिरणों ने रास्ता दिखाया। धीरे धीरे पूरा जंगल मिलकर आग बुझाने में लग गया। कुछ घंटों बाद आग पर काबू पा लिया गया। अब जंगल में चिकी कोई मामूली चिड़िया नहीं रही। वह परोपकार और साहस की मिसाल बन गई। जंगल के राजा शेर ने उसे जंगल की रक्षक की उपाधि दी। लेकिन चिकी अब भी वैसी ही रही, छोटी सी, सरल सी, लेकिन बड़ी सोच वाली। शिक्षा: छोटे होने से फर्क नहीं पड़ता। अगर इरादे नेक हों और दिल में सेवा हो, तो छोटा सा प्रयास भी बहुत बड़ा बदलाव ला सकता है। अगर कहानी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करें।